किसान के पास एक बिल्ली और एक बड़ा कोबरा होता है। कोबरा सुबह उठते ही जिम करता है, लेकिन बिल्ली सुबह से बियर पीती है। लेकिन किसान को बिल्ली के बारे में पता नहीं होता है, तो किसान बिल्ली को सुबह से करेला का जूस पिलाता है और बहुत ज़्यादा प्यार करता है। लेकिन सांप दिन भर बाजार में आम बेचता और घर के लिए पैसे कमाता था। एक दिन जब किसान नहीं होता है, तो बिल्ली बहुत ज़्यादा शराब पी लेती है और रात में नशे में घर में आग लगा देती है और घर से भाग जाती है। फिर कोबरा जल्दी आग बुझा देता है। किसान अब बहुत रोता है, लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।